दाल बनाने के लिए मैं सबसे पहले ले रही हूँ मूंग दाल। ये तकरीबन 1.5 कप हम मूंग दाल लेंगे। और 1.5 कप ही हमने मसूर की दाल ले लेनी है, 1 कप। और ये चला गया आधा कप। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको वॉश करके हमने भिगो देना है। ये इसको भिगो कर तकरीबन आधे घंटे के लिए हमने इसी तरह रख देना है। जी, ये चीज़ें मैंने ले ली हैं, जिसमें शामिल है गार्लिक, टमाटर और हरी मिर्चें, और भीगी हुई दाल हमारे पास है। अच्छा जी, ये अब हमने कढ़ाई रख दी है चूल्हे पर और इसमें शामिल करेंगे हम अपनी दाल। ये जो मैं आपको तरीका बता रही हूँ, ये घोटी हुई दाल बनाने का तरीका है और ये बहुत अच्छी टेस्टी, इस दाल को किसी भी आप गोश्त से कम नहीं कह सकते। ये गोश्त से कम बनती है, बहुत मज़े की बनती है। इसमें मसाला भूनने की या ये सब झंझट करने की ज़रूरत नहीं है। बस ये तुसी फटाफट दाल में भिगो ते अपनी कम्मा तो जान छुड़ा सकते हो। ये दाल रखी, इसमें पानी आपने अच्छी क्वांटिटी में डालना है। पानी डालते हुए आपने बिल्कुल भी कंजूसी नहीं करनी, अच्छा खुला आप इसमें पानी डालेंगे। पानी डालने के बाद हम इसके अंदर, ये पानी चला गया जी, पानी डालने के बाद हमने इसमें डाल देनी है अपनी सब्ज़ मिर्च, ठीक है जी, लहसुन, और ये अपने आधे आधे कटे हुए हमारे टमाटर। आप चाहें तो बारीक भी काट सकते हैं, वैसे ये इसमें बहुत अच्छे मैश हो जाते हैं और मिक्स हो जाते हैं। ठीक है जी, ये डाल लेने। इसके बाद हमने इसमें जो चीज़ें शामिल करनी है, उसमें क्या क्या शामिल है, स्पाइसेस जो जाएंगे वो हैं हमारे, अल्लाह आपका भला करे जनाब। पहले हम अपना ज़रा बूटा शूटा आगे कर लें। तो इसके अंदर जाएगा 1/2 टीस्पून काली मिर्च पाउडर। लो जी, हाँ मेरे मिर्चा भी मुक गई जी। और जाएगा 1 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर। साथ ही इसमें जाएगा 1/2 टीस्पून टर्मरिक पाउडर, हल्दी पाउडर। जनाब ये आपके गले चले गए रेड चिली फ्लेक्स, दड़ा मिर्च। साथ ही इसके अंदर आपकी चली जाएगी ये सफ़ेद ज़ीरा पाउडर, और ज़ीरा पाउडर नहीं है जी, साबुत ज़ीरा है। अच्छा, और इसमें आपका जाएगा जी नमक। एट द एंड इसमें हम चिकन क्यूब या चिकन पाउडर शामिल करेंगे, ठीक है। अच्छा जी, अब ये सब कुछ डाल के हमने देना है इसको दमादम किस्म का दम, और ये उसमें खुद ही पक जाएगी। लेकिन मुझे ऐसे लग रहा है कि मेरे पास गैस जानना ना चली जाए, हो सकता है इसे मैं प्रेशर कुकर में डाल दूं। वैसे फ़िलहाल इसको मैं भी ऐसे ही रखने लगी हूँ, दम पे देने लगी हूँ। टाइम की कमी की वजह से उस दाल को मैंने प्रेशर कुकर में शिफ्ट कर दी। कम से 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 वेट हमारा चल रहा है। थोड़ी सी देर में हमारी दाल बिल्कुल रेडी हो जानी है, विदिन 10 मिनट से आपका वेट उठाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुकर के बड़ी यार आजकल स्टोरियाँ सुन रहे हैं, बड़ा डर लगता है, लेकिन मैंने इसका एक हैक रखा हुआ है, ये चेक करें। देखा, ऐसे उठाती हूँ मैं वेट, ये देखिए, चेक करें। तो मैं खोल के दिखाती हूँ, गर्मा गर्म मैंने खोल लिया है। आइए, मेरी हाथ जल गया मेरा। तो ये देखिए, ये सब मैश हुआ हुआ है, दाल आपकी अच्छी तरह गली हुई है। इस टमाटर आपको आपने ज़रा सा ऐसे करना है, इस टमाटर ने अल्लाह को प्यार हो जाना। ये देखिए मिक्स हो गया, चेक किया आपने, ये गया जी आपका सारा टमाटर मैश हो गया। इसी तरह अब ये सारे टमाटर हम मैश करेंगे। ये देखिए दाल कितनी अच्छी गल गई है। थोड़ा सा इसको मैं और गलाऊंगी ताकि इसका जो दाना नज़र आ रहा है ना जी, वो बिल्कुल ख़त्म हो जाए, ठीक है। थोड़ा सा इसको मैं दम देती हूँ हल्की आंच पे। ये देखें जी, दाल हमारी मिक्सअप हो गई है। अगर आपके पास यहाँ पर घुटना हो तो आप उसको यूज़ कर लें, वरना मैं तो चम्मच के साथ ऐसे कर लेती हूँ। वैसे आपस की बात है, एक हैंड ब्लेंडर मैंने ऑर्डर कर दिया, आ गया मेरा, लिया है भाई, और मैंने अब वो यूज़ करना है, ठीक है जी। मैं कई यूट्यूब वाले ही खुश कर दूँ। अच्छा लें जनाब, लें जी, ये हो गया है ऐसे।
इसको अब हमने करना है साइड पे और यहाँ रेडी करना है इसका मज़ेदार सा तड़का। पैन में डालेंगे अपना घी के अंदर डालेंगे लहसुन। ये तकरीबन एक पूरा गट्ठा लहसुन का है। लहसुन ज़्यादा डालने से दाल में बड़ा अच्छा फ्लेवर आता है, तो ज़रूर डाला करें। दाल हमारी घोट के रेडी पड़ी है। ले जी, ये हमारी दाल है और ये हमारा लहसुन है। यहाँ पर दाल के अंदर मैं डाल रही हूँ हरी मिर्चें और मिर्चें तड़का देने से पहले। ये तड़का देने के बाद आपने नहीं डालनी, तड़के के ऊपर ही इसको हम डालेंगे। तड़का इसके ऊपर हमने डालना है। यहाँ पर लहसुन ब्राउन हो गया है। बिस्मिल्लाह, ये गया इसके अंदर। ये हुआ ऐसे शड़म शड़म शाड़ा शाड़। पता नहीं अब आपको धुएँ में नज़र आया इतना शाड़ा शाड़ क्यों नहीं, लेकिन साथ ही इसको हमने कर दिया ढक्कन बंद। दाल इज़ रेडी। डन डन। दाल का शफैक आप चेक